उपस्थित हैं मंच पर। एक और बात है जो उल्लेखनीय है कि ये जो ऐतिहासिक साहित्यिक समागम यहाँ आयोजित किया गया है और वो महोत्सव की जो अभिनव सोच जहाँ से उत्पन्न हुई है, मैं अपने नगर के प्रथम नागरिक माननीय अध्यक्ष महोदय को और उपस्थित दादा रणवीर दादा यहाँ बैठे हैं, नगर परिषद के महत्वपूर्ण सदस्य हैं माननीय, और आज के कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे पूर्व नगर अध्यक्ष महोदय, और हमारे इस सब में जो लोग बैठे हैं, इन सभी के प्रति हिंदी उर्दू साहित्य संगम मंच और इस नगर का एक सजग नागरिक होने के नाते अपने हृदय से कृतज्ञता प्रकट करता हूं और आप सभी से अनुरोध करता हूं कि आप सभी एक बार करतल ध्वनि से इस सफल और ऐतिहासिक आयोजन के लिए इनके लिए करतल ध्वनि से अपनी कृतज्ञता प्रकट करें। एक बार आप सभी से गुजारिश है। अब मैं अपनी काव्य यात्रा आरंभ करता हूं। आज के कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे आदरणीय अध्यक्ष महोदय से अपनी काव्य पाठ की अनुमति लेता हूं। कविता की विधा है गजल। गजल के चंद शेर आपकी खिदमत में पेश हैं। कोई ख्वाहिश कहीं प्यासी है तुझ में, कोई ख्वाहिश कहीं प्यासी है तुझ में, समंदर जैसी खामोशी है तुझ में। कोई ख्वाहिश कहीं प्यासी है तुझ में, समंदर जैसी खामोशी है तुझ में। अगले शेर पे गौर करें कि तेरे चेहरे से जाहिर है हबीबा, तेरे चेहरे से जाहिर है हबीबा, मेरी रंगत कहीं बाकी है तुझमें। तेरे चेहरे से जाहिर है हबीबा, मेरी रंगत कहीं बाकी है तुझमें। और ये शेर भी काबिल गौर है। तालियों की आवश्यकता नहीं है, आपका ध्यान चाहिए तो ये जो काव्य यात्रा है सफल हो जाए। जरूरत से भी ज्यादा मुस्कुराना, जरूरत से भी ज्यादा मुस्कुराना, बताता है कोई तलखी है तुझमें। जरूरत से भी ज्यादा मुस्कुराना, बताता है कोई तलखी है तुझमें। और ये शेर मिलावट की मोहब्बत करने वाले, मिलावट की मोहब्बत करने वाले, जमाने भर की चालाकी है तुझमें। मिलावट की मोहब्बत करने वाले, जमाने भर की चालाकी है तुझमें। और इस गजल का आखिरी शेर, नहीं सुलझा अभी तू जुल्फ अपनी, नहीं सुलझा अभी तू जुल्फ अपनी, गजल मेरी अभी उलझी है तुझमें। गजल मेरी अभी उलझी है तुझमें, समंदर जैसी खामोशी है तुझमें, समंदर जैसी खामोशी है तुझमें। और मेहमान साया में बैठे हैं, एक लंबी फहरिस्त है, एक कविता है और उस कविता का शीर्षक ही कविता है। श्रृंगार का भाव व्यक्त किया है और श्रृंगार के माध्यम से कविता की विशेषताओं को रेखांकित करने की कोशिश की है और ये प्रयास आपके समक्ष प्रस्तुत है। किसी पेड़ की शीतल छाया, किसी पेड़ की शीतल छाया, किसी कुसुम की प्यारी परमल, नव किसलय सी कोमल तुम हो, तुम नलिनी सी सुंदर निर्मल। दूसरा काल पात पात पर मोती जैसी सबनम तुम हो, तुम निश्चल हो, तुम भोली हो, तुम तितली सी बहुरंगी हो। और कविता क्या है? रिम झिम बारिश तुम हो, सुरसरता सी पावन तुम हो,
रिम झिम रिम झिम बारिश तुम हो, सुरसरता सी पावन तुम हो, मेरा जीवन पतझड़ जैसा, इस पतझड़ का सावन तुम हो। मूरत मेरी मन मंदिर की, मेरे भावों की तुम मधुता, जिसको हर पल मैं गाता हूँ, तुम ही हो वह प्रेम कविता। नैनों से छलके भोलापन, बातों में है चंचल बचपन, अनुपम है सौंदर्य तुम्हारा, विदुरिता सा पावन यौवन, वाणी में मधुसी मधुराई, मन में सागर सी गहराई, सहज समझ आने वाली हो, रामचरित की तुम चौपाई, रामचरित की तुम चौपाई। बहुत बहुत धन्यवाद।